और फिर उसके बाद कंटिन्यूअस मरमर हमें कब सुनने को मिलेगा, जो पूरे कार्डियक साइकिल में सुनने को मिलता है। तो ये हुआ पेशेंट डक्टस आर्टेरियोसिस। पेशेंट डक्टस आर्टेरियोसिस हम जानते हैं ये कंजेनाइटल कंडीशन होती है, और इसमें क्या होता है, डक्टस आर्टेरियोसिस ओपन रह जाती है। तो ये क्या है, कंटिन्यूअस मशीन लाइक मरमर। तो ये मशीन लाइक मरमर होगा, कंटिन्यू होगा। और बेस्ट हियर्ड एट लेफ्ट इंफ्राक्लेविकुलर एरिया। तो इंफ्राक्लेविकुलर एरिया पे ये सुना जाएगा। और लाउडेस्ट एट एस टू के करीब दोनों तरफ ये सबसे ज़्यादा होगा। और क्या है, ऑफन ड्यू टू कंजेनाइटल रूबेला और प्रीमेच्योरिटी। तो ये कंजेनाइटल रूबेला की वजह से हो सकता है कभी कभार, और प्रीमेच्योरिटी की वजह से भी हो सकता है। और यहाँ पे फिर निमोनिक बताया गया कि यू नीड ए पेटेंट फॉर दैट मशीन। तो यानी पेशेंट डक्टर आर्टेरियोसिस में मशीन लाइक मरमर ये पैदा होगा। तो हमने हार्ट मरमर की बात की कि सिस्टोलिक मरमर कब होगा, ये पूरे सिस्टोल में होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल जब होगा। तो ये चार तरह के यहाँ पे दिखाए गए हैं, एओर्टिक स्टेनोसिस, माइट्रल या ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, माइट्रल वॉल प्रोलैप्स और वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। और डायस्टोलिक मरमर यहाँ पे दो तरह के दिखाए गए, एओर्टिक रिगर्जिटेशन और माइट्रल स्टेनोसिस। और कंटिन्यूअस मरमर की बात करें तो यहाँ पे एक दिखाया गया, पेशेंट डक्टस आर्टेरियोसिस। और इसके सारे कॉज और मैकेनिज्म की हमने यहाँ पे बात कर ली।